in this video we shall start with this unit of chemistry of 12th standard, and it is the part of physical chemistry. So it is numbered as 1, PC ka matlab physical chemistry. The name of the unit is solution. Now you know that matter is defined as anything which has some mass and which occupies some space. Matter is also called substance. And in 11th standard, you might have studied that matter or substances can be classified into two types: pure matter or pure substance, and second type of substance is called impure substance. But impure substance is not called impure substance. Instead of impure substance, it is called mixture. Pure substances are further classified into two types: elements and compounds. Elements can be classified as metals, non-metals, metalloids, and inert gases. Compounds can be classified into two types: organic compounds and inorganic compounds. Mixtures can further be classified into two types: homogeneous mixture and second type is known as heterogeneous mixture. The example of homogeneous solution is true solution, which is also called molecular solution. Examples of heterogeneous mixture are colloidal solution and second example is suspension. Matter consists of large number of small particles, may be atoms, may be molecules, or may be ions. And matter will consist of only one kind of atoms or molecules will be called pure substance. And matter consisting of two or more kinds of atoms or molecules will be called mixture. Pure substances are further classified into two types: elements and compounds. Metals, non-metals, metalloids, and inert gases. Compounds can be classified as organic and inorganic. Mixture consists of two or more than two kinds of atoms or molecules. And there are two types of mixtures. One is called homogeneous mixture, which is completely uniform throughout. And second type of mixture is called heterogeneous mixture, which is not completely uniform throughout. Examples of homogeneous mixture are all types of true solutions or molecular solutions. And examples of heterogeneous mixture are colloidal solution and suspension. Here in this chapter we shall consider three types of solutions: true solution or molecular solution. Second type of solution that we shall be considering will be called colloidal solution, and third type of solution that we shall be considering will be called suspension. True solution, colloidal solution, and suspension. And difference between
true solution, collateral solution and suspension we have to start with first. Now what is true solution? True solution is also known as molecular solution, and it is actually mixture, but this mixture is homogeneous, it is completely uniform throughout. What is true solution? What is molecular solution? Now what happens when sugar is added to water? It is our common observation that if sugar is added to water, then sugar gets dissolved in water and we get a homogeneous mixture of sugar and water. और sugar water में dissolve होने के बाद में sugar के particles अपन आँखों से भी देख नहीं सकते, माइक्रोस्कोप से भी देख नहीं सकते. शुगर के पार्टिकल्स और वाटर के पार्टिकल्स एक दूसरे में पूरी तरह से मिक्सअप हो जाते हैं. इन दोनों का यूनिफॉर्म मिक्सचर यानी होमोजेनियस मिक्सचर फॉर्म होता है, एंड दिस होमोजेनियस मिक्सचर इज कॉमनली नोन एज ट्रू सोल्यूशन और इट इज ऑल्सो कॉल्ड मॉलिकुलर सोल्यूशन. नाउ एग्जैक्टली व्हाट हैपन्स व्हेन शुगर इज एडेड टू वाटर. अब मान लो अपन ने एक बीकर में थोड़ा सा वाटर लिया और इसमें मान लो अपन ने केन शुगर का एक बड़ा क्रिस्टल ऐड किया, एंड इफ वी फोकस आवर अटेंशन ऑन दिस क्रिस्टल ऑफ केन शुगर, देन यू शैल फाइंड दैट ग्रेजुअली द साइज ऑफ क्रिस्टल ऑफ केन शुगर गोज ऑन डिक्रीजिंग. जैसे जैसे टाइम पास होगा, लैप्स होगा, वैसे वैसे केन शुगर के क्रिस्टल की साइज, पार्टिकल की साइज धीरे धीरे कम होते जाएंगे और अल्टीमेटली वो डिसअपियर हो जाएगा, वाटर में पूरा मिक्सअप हो जाएगा और इन दोनों का अपने को होमोजेनियस मिक्सचर मिलेगा, एंड दैट होमोजेनियस मिक्सचर इज कॉल्ड ट्रू सॉल्यूशन और इट इज ऑल्सो कॉल्ड मॉलिक्यूलर सॉल्यूशन. नाउ व्हाई दिस हैपन्स? इफ यू ऐड शुगर टू वाटर, then some interactions will take place between sugar and water molecules, and due to the interactions taking place sugar and water, the particles of sugar will get broken up, the size of particle of crystal will go on decreasing, ultimately there will be formation of smallest particle of sugar in water. Our sugar is compound ka smallest particle and a molecule. Ultimately, there will be formation of large number of molecules of sugar. और ये जो sugar के water में molecules form होंगे, इन molecule के size बहुत ही कम रहती, उनका diameter करीब करीब 10^-10 meter के range में रहता. There will be formation of molecules of glucose in water having size of the order of 10^-10 meter diameter. And these molecules of sugar are not visible even to powerful microscope. Therefore, we say that sugar is dissolved in water and we get homogeneous mixture of sugar and water, and this homogeneous mixture of sugar and water is called true solution. In this case, sugar is solute and water is solvent, and this solute exists in this solution in the form of molecules having size of the order of 10^-10 meter diameter. Size is given in diameter, and these molecules are not visible even to powerful microscope. And a powerful microscope के नीचे भी अगर अपन ने true solution observe किया तो भी अपने को उसमें के sugar के molecules दिखाई नहीं देंगे, क्योंकि उनकी molecule की size बहुत ही कम रहती. ये mixture अपने को पूरा uniform दिखाई देगा, homogeneous दिखाई देगा. It will consist of single phase. And this type of homogeneous solution mixture is known as true solution or molecular solution. Dusra example. Suppose sodium chloride, a crystal of sodium chloride is added to water. If we add
a crystal of sodium chloride in water, and if we focus our attention on that crystal, then we shall observe that size of the particle of sodium crystal of sodium chloride is gradually decreasing and ultimately it will disappear. यहाँ पर भी वही होने वाला है. Due to the interactions taking place between sodium chloride and water, the crystal of sodium chloride will go on decreasing in size. The size of crystal of sodium chloride will go on decreasing. Ultimately, there will be formation of smallest particles of sodium chloride in water, that is molecules of sodium chloride in water. And molecules of sodium chloride in water will further undergo dissociation or ionization to form Na positive and Cl negative ions. And size of Na positive ion, Cl negative ion is again very very small, of the order of 10 to the power minus 10 meter diameter, due to which these particles are not visible even to powerful microscope. This mixture will also be homogeneous, will consist of only one phase. We shall not be able to observe the particles of sodium chloride even with powerful microscope. This is also an example of true solution or molecular solution. So in short, we can say that true solution or molecular solution can be defined as a solution in which solute will exist as molecules or ions, or even can exist as atoms. Size of particles of solute in true solution will be very very small, of the order of 10 to the power minus 10 meter diameter, due to which these molecules or particles, we can say, will not be visible even to powerful microscope. ये हो गए पहली केस. अब अपन डायरेक्टली तीसरी केस लेंगे सॉल्यूशन की, एंड दैट इज कॉल्ड सस्पेंशन. सस्पेंशन, अब मान लो अपन ने सिल्वर क्लोराइड लिया. सिल्वर क्लोराइड सॉलिड है और वाटर में बहुत ही कम सोल्युबल है, ऑलमोस्ट इनसोल्युबल है. सोडियम क्लोराइड इज, सॉरी, सिल्वर क्लोराइड इज इनसोल्युबल इन वाटर. और एक बीकर में मान लो अपन ने वाटर लिया और इस वाटर में सिल्वर क्लोराइड की कुछ क्वांटिटी अपन ने ऐड की सॉलिड. अब इसको विगरसली शेक भी किया तो भी HCl वाटर में डिजॉल्व नहीं होगा, लेकिन HCl के स्मॉल पार्टिकल्स वाटर में डिस्पर्स हो जाएंगे. कुछ देर के बाद में वो नीचे सेटल भी हो सकेंगे. और ये जो पार्टिकल्स है, इन पार्टिकल्स की साइज काफ़ी ज़्यादा रहेंगे. और ये जो पार्टिकल्स है, ये अपन नेकेड आई से भी ऑब्जर्व कर सकते हैं, माइक्रोस्कोप से भी ऑब्जर्व कर सकते हैं. इस टाइप का जो सॉल्यूशन है, इसमें अपने को दो पार्ट्स या दो फेजेस दिखाई देंगे. एक फेज है वाटर, दूसरा फेज है सिल्वर क्लोराइड के पार्टिकल्स. ये पूरा एक फेज नहीं दिखाई देगा, मतलब ये होमोजेनियस मिक्सचर नहीं रहेगा, ये हेट्रोजेनियस मिक्सचर रहेगा. एंड दिस हेट्रोजेनियस मिक्सचर और दिस टाइप ऑफ सॉल्यूशन इज कॉल्ड सस्पेंशन. और सस्पेंशन ये जो सॉल्यूशन है, इसमें के ये जो पार्टिकल्स है सॉल्यूट के, इनकी साइज बहुत ज़्यादा रहती. इनकी साइज 10^-7 मीटर डायमीटर से भी ज़्यादा रहती. साइज ऑफ पार्टिकल्स ऑफ सस्पेंशन इज ग्रेटर देन 10^-7 मीटर डायमीटर, एंड दिस पार्टिकल्स आर विजिबल टू नेकेड आईज एज वेल एज टू माइक्रोस्कोप. ये हो गया तीसरा टाइप का सॉल्यूशन. ये पहला टाइप का सॉल्यूशन ट्रू सॉल्यूशन, जिसमें पार्टिकल की साइज, सॉल्यूट के पार्टिकल की साइज बहुत ही कम रहती, ऑफ द ऑर्डर ऑफ 10^-10 मीटर डायमीटर, ड्यू टू विच दो पार्टिकल्स आर नॉट विजिबल इवन टू पावरफुल माइक्रोस्कोप. और तीसरा टाइप का सॉल्यूशन है सस्पेंशन, जिसमें पार्टिकल की साइज बहुत ज़्यादा रहती, जिसमें पार्टिकल की साइज 10^-7 मीटर डायमीटर से भी ज़्यादा रहती. और ये पार्टिकल्स अपन नेकेड आई से भी ऑब्जर्व कर सकते हैं और माइक्रोस्कोप से भी ऑब्जर्व कर सकते हैं. अब ये जो दो कैटेगरीज है सॉल्यूशन की, इन दो कैटेगरीज के बीच में की कैटेगरी है इंटरमीडिएट कैटेगरी है. और वो जो कैटेगरी है सॉल्यूशन की, दैट कैटेगरी इज नोन
as collider solution. The particle size of particles of solute in true solution is of the order of 10 to the power minus 10 meter diameter. Size of particles of solute in suspension is greater than 10 to the power minus 7 meter diameter. अब कोलाइडर सॉल्यूशन इन दोनों के इंटरमीडिएट है, तो ये जो सॉल्यूशन है इसमें पार्टिकल के जो साइज है वो पार्टिकल की साइज ट्रू सॉल्यूशन में के पार्टिकल के साइज से ज़्यादा रहेंगी, 10^-10 मीटर डायमीटर से ज़्यादा रहेंगी, और सस्पेंशन में के पार्टिकल के साइज से कम रहेंगी। इसका मतलब ये हुआ कि कोलाइडर सॉल्यूशन में जो पार्टिकल्स रहेंगे उनकी साइज डायमीटर में इस रेंज में रहेगी, 10^-9 to 10^-7 meter diameter. That type of solution is known as collider solution. So collider solution can be defined as a solution in which size of particles of solute is in the range of 10^-9 to 10^-7 meter diameter, and this size is intermediate to the size of particles of true solution and size of particles of suspension. The particles of true solution are neither visible to naked eyes nor visible to powerful microscope. The particles of suspension are visible to both naked eyes as well as to powerful microscope. Particles of collider solution are not visible to naked eyes, but they are visible to a special type of microscope, and that microscope is known as ultramicroscope. और ultramicroscope के नीचे अगर अपन ने collider solution observe किया तो उसमें अपने वो collider particles दिखाई देंगे, उसमें भी उसमें अपने को दो parts दिखाई देंगे, एक part है solvent which is called dispersion medium, और दूसरा पार्ट है इस साइज के कोलाइडर पार्टिकल्स which is called dispersed phase, और इसमें आपको कुछ दो फेजेस दिखाई देंगे, इसलिए कोलाइडर सॉल्यूशन ये हेटरोजीनियस सिस्टम है। यहाँ पर भी दो या दो से ज़्यादा फेजेस अपने को दिखाई देंगे, इसलिए सस्पेंशन भी हेटरोजीनियस मिक्सचर है, और ट्रू सॉल्यूशन में अपने को एक ही फेज दिखाई देगा, इसलिए ट्रू सॉल्यूशन ये homogeneous mixture. So solutions can be classified into three types: true solution, collider solution, and suspension, depending upon the size of particles of solute present in solution. True solution में particle की size 10^-10 meter diameter के range में, collider solution में particle की size 10^-9 to 10^-7 meter diameter के range में, और सस्पेंशन में पार्टिकल की साइज 10^-7 मीटर डायमीटर से ज़्यादा। और ये जो कोलाइडर सॉल्यूशन है अपने को आर्टिफिशियली प्रिपेयर करना पड़ेगा, और कोलाइडर सॉल्यूशन प्रिपेयर करने के लिए अलग अलग मेथड्स हैं, कुछ मेथड्स फिजिकल मेथड्स हैं, कुछ मेथड्स केमिकल मेथड्स हैं, वो सरफेस केमिस्ट्री के यूनिट में है, वो कोलाइडर सॉल्यूशन कोलाइडर डिस्पर्शन। एक सिंपल एग्जांपल लेंगे अपन कोलाइडर सॉल्यूशन का, फॉर एग्जाम्पल वी कैन प्रिपेयर कोलाइडर सॉल्यूशन ऑफ आर्सेनियस सल्फाइड इन वाटर, और आर्सेनियस सल्फाइड का अगर अपने को वाटर में कोलाइडर सॉल्यूशन प्रिपेयर करने का है तो उसके लिए प्रोसीजर ऐसी है कि अपने को पहले आर्सेनियस ऑक्साइड का वाटर में सॉल्यूशन प्रिपेयर करना पड़ेगा, और उसमें से H2S गैस स्लोली पास करना पड़ेगा। H2S की आर्सेनियस ऑक्साइड पर रिएक्शन होगी, आर्सेनियस सल्फाइड फॉर्म होगा, आर्सेनियस सल्फाइड के पार्टिकल्स फॉर्म होंगे सॉल्यूशन में जिनकी साइज इस रेंज में रहेंगी, और फिर अपने को आर्सेनियस सल्फाइड का वाटर में का कोलाइडर सॉल्यूशन मिलेगा। तो ये होगा सॉल्यूशन का क्लासिफिकेशन। सॉल्यूशंस कैन बी क्लासिफाइड इनटू थ्री टाइप्स: ट्रू सॉल्यूशन, कोलाइडर सॉल्यूशन एंड सस्पेंशन। ये होमोजेनियस है, यह हेटरोजेनियस है, ये भी हेटरोजेनियस है। और इस चैप्टर में जो आप सॉल्यूशन अपने को लेने का है वो सॉल्यूशन लेंगे ट्रू सॉल्यूशन। इन दिस चैप्टर वी हैव टू स्टडी ओनली ट्रू सॉल्यूशन।
तो अब इसके बाद में सॉल्यूशन का मतलब, चैप्टर का नाम है सॉल्यूशन, और सॉल्यूशन का मतलब यहाँ पर अपने को लेने का है ट्रू सॉल्यूशन, जिसमें सब्सटेंस या सॉल्यूट एक तो एटम के फॉर्म में रहेगा, मॉलिक्यूल के फॉर्म में रहेगा, या आयन के फॉर्म में रहेगा, जिसमें सॉल्यूट के पार्टिकल की साइज बहुत ही कम रहेंगी, अब द ऑर्डर ऑफ 10^-10 मीटर डायमीटर, और जो होमोजीनियस भी रहेगा। सो हियर आफ्टर द मीनिंग ऑफ सॉल्यूशन विल बी ट्रू सॉल्यूशन। सॉल्यूशन का मीनिंग यहाँ पर अपने को लेने का है ट्रू सॉल्यूशन, और ट्रू सॉल्यूशन या सॉल्यूशन के एग्जांपल्स अपन ले लिए शुगर इन वाटर, सोडियम क्लोराइड इन वाटर, ग्लूकोज इन वाटर, फ्रुक्टोज इन वाटर, दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ ट्रू सॉल्यूशंस, आर दे आर सिंपली कॉल्ड सॉल्यूशन। नाउ व्हाट इज सॉल्यूशन, डेफिनेशन ऑफ सॉल्यूशन एंड द डेफिनेशन ऑफ ट्रू सॉल्यूशन। वैसे अभी ट्रू सॉल्यूशन की डेफिनेशन अपने पार्टिकल के साइज के बेसिस पर ली है, लेकिन यहाँ पर सॉल्यूशन की डेफिनेशन अपने को दूसरे प्रकार की लेने की है। सॉल्यूशन कैन बी डिफाइंड एज ए होमोजेनियस मिक्सचर ऑफ टू और मोर सब्सटेंसेस हुज कंपोजिशन कैन बी चेंज्ड विदिन सर्टन लिमिट्स। सॉल्यूशन में दो सब्सटेंसेस भी हो सकते हैं या दो से ज़्यादा सब्सटेंसेस भी हो सकते हैं। दो या दो से ज़्यादा सब्सटेंसेस का होमोजेनियस मिक्सचर है सॉल्यूशन, और ये जो होमोजेनियस मिक्सचर है इसका जो कंपोजिशन है, मतलब इसमें के जो सब्सटेंसेस के क्वांटिटीज है, वो सॉल्यूशन का कंपोजिशन अपन चेंज कर सकते हैं, लेकिन उसको एक पर्टिकुलर लिमिट है। एग्जांपल लेने के बाद में क्लियर होगा। सॉल्यूशन इज डिफाइंड एज होमोजेनियस मिक्सचर ऑफ टू और मोर सब्सटेंसेस हुज कंपोजिशन कैन बी चेंज विद इन सर्टन लिमिट्स। अब मान लो अपन ने बीकर में थोड़ा सा वाटर लिया, और इसमें केन शुगर की थोड़ी सी क्वांटिटी अब मान लो अपन ने वाटर में ऐड की और मिक्सचर को शेक किया, तो केन शुगर वाटर में डिजॉल्व हो जाएगा, दोनों का होमोजेनियस मिक्सचर फॉर्म होगा, एंड दैट मिक्सचर विल बी कॉल्ड सॉल्यूशन। इसमें दो सब्सटेंसेस है, एक है वाटर, दूसरा है केन शुगर, और थोड़ी सी केन शुगर अपन ने ऐड की, फिर से शेक किया, तो वो केन शुगर भी डिजॉल्व हो जाएंगे। जैसे जैसे केन शुगर अपन ऐड करते जाएंगे, वैसे वैसे केन शुगर इसमें ऐड डिजॉल्व होते जाएंगे, लेकिन उसको एक पर्टिकुलर लिमिट है। एक स्टेज ऐसी आएंगी कि उसके बाद में अपन कितना भी केन शुगर बाद में ऐड की तो भी वो डिजॉल्व नहीं होंगे। उस वक्त सॉल्यूशन में केन शुगर की क्वांटिटी मैक्सिमम रहेंगी, सॉल्यूशन सैचुरेटेड रहेगा, और केन शुगर की सॉल्यूशन में की जो मैक्सिमम क्वांटिटी है उसको अपन कहेंगे उसकी सॉल्युबिलिटी, और जो सॉल्यूशन फॉर्म होगा दैट सॉल्यूशन विल बी कॉल्ड सैचुरेटेड सॉल्यूशन। मतलब ये जो सॉल्यूशन है इसमें अपन कितना भी केन शुगर ऐड नहीं कर सकते, उसको एक लिमिट है। केन शुगर की वाटर में जितनी सॉल्युबिलिटी है उतने ही ज़्यादा से ज़्यादा केन शुगर वाटर में डिजॉल्व हो सकता है। मतलब ये जो सॉल्यूशन है इसका कंपोजिशन अपन चेंज कर सकते हैं, इसमें की केन शुगर की क्वांटिटी अपन बढ़ा सकते हैं, लेकिन उसको एक पर्टिकुलर लिमिट है। इसलिए सॉल्यूशन की डेफिनेशन यहाँ पर इस प्रकार से दी है, सॉल्यूशन इज डिफाइंड एज ए होमोजेनियस मिक्सचर ऑफ टू और मोर सब्सटेंसेस हुज कंपोजिशन कैन बी चेंज विद इन सर्टन लिमिट्स। यहाँ पर अपन ने दो ही सब्सटेंसेस का मिक्सचर लिया है सॉल्यूशन में। यहाँ पर मान लो अपन ने वाटर में केन शुगर के साथ में ग्लूकोज भी ऐड किया, तो ग्लूकोज भी वाटर में डिजॉल्व हो जाएगा, और यहाँ पर अपने को केन शुगर, ग्लूकोज और वाटर इन तीनों का
homogeneous mixture मिलेगा, that homogeneous mixture of three substances will also be called solution. तो solution की definition इस प्रकार की है. Solution is defined as a homogeneous mixture of two or more substances whose composition can be changed within certain limits. Now we have to define the term components. What are components? The substances, two or more different substances present in solution or which make up solution will be called the components of solution. सोल्यूशन में जो दो या दो से ज़्यादा प्रकार के सब्सटेंसेस है या जिन दो या दो से ज़्यादा प्रकार के सब्सटेंसेस से सोल्यूशन फॉर्म हुआ है वो जो सब्सटेंसेस है उनको अपन कहेंगे उस सोल्यूशन के कंपोनेंट्स. जैसे मान लो अपन ने केन शुगर का वाटर में का सोल्यूशन लिया तो उसमें दो कंपोनेंट्स रहेंगे. एक कंपोनेंट है केन शुगर और दूसरा कंपोनेंट है वाटर. अब मान लो अपन ने केन शुगर ग्लूकोज और वाटर इन तीनों का मिक्सचर लिया एंड ए सोल्यूशन होमोजेनियस मिक्सचर. तो ये जो सोल्यूशन है इसके कंपोनेंट्स तीन रहेंगे. एक कंपोनेंट है केन शुगर, दूसरा कंपोनेंट है ग्लूकोज, तीसरा कंपोनेंट है वाटर. कहने का मतलब ये कि सोल्यूशन में दो कंपोनेंट हो सकते हैं या दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं. एक कंपोनेंट नहीं रहेगा, दो या दो से ज़्यादा सब्सटेंसेस यानी दो या दो से ज़्यादा कंपोनेंट्स रहेंगे सॉल्यूशन के. सो टू आर मोर डिफरेंट टाइप्स ऑफ सब्सटेंसेस विच आर प्रेजेंट इन द सॉल्यूशन आर कॉल्ड कंपोनेंट्स ऑफ द सॉल्यूशन. अब इसके बाद में अपने को लेने का है क्लासिफिकेशन ऑफ सॉल्यूशन. सॉल्यूशन का मतलब ध्यान में रखना, सॉल्यूशन का मतलब यहाँ पर ट्रू सॉल्यूशन. क्लासिफिकेशन ऑफ सॉल्यूशन, अब चार प्रकार के क्लासिफिकेशन अपने को लेने के हैं. पहला जो क्लासिफिकेशन है सॉल्यूशन का ये इसके बेसिस पर किया है, ऑन द बेसिस ऑफ नंबर ऑफ कंपोनेंट्स प्रेजेंट इन सॉल्यूशन. सॉल्यूशन के कंपोनेंट दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं. अगर सॉल्यूशन में दो कंपोनेंट्स है तो उसको अपन कहेंगे बाइनरी सॉल्यूशन. फॉर एग्जांपल सॉल्यूशन कंसिस्टिंग ऑफ केन शुगर एंड वाटर इज एन एग्जांपल ऑफ बाइनरी सॉल्यूशन. अगर सॉल्यूशन में तीन कंपोनेंट्स है उसको अपन कहेंगे ट्राइनरी सॉल्यूशन. सॉल्यूशन में अगर चार कंपोनेंट्स है तो इसको अपन कहेंगे टेट्रानरी सॉल्यूशन, और सॉरी क्वाटरनरी सॉल्यूशन. सॉल्यूशंस कैन बी क्लासिफाइड एज बाइनरी, ट्राइनरी, क्वाटरनरी, पेंटेनरी एंड सो ऑन डिपेंडिंग अपॉन द नंबर ऑफ कंपोनेंट्स प्रेजेंट इन सॉल्यूशन. ये होगा सॉल्यूशन का पहला क्लासिफिकेशन. बाकी के जो क्लासिफिकेशंस है वो अपन अगले वीडियो